कामयाब होने के लिए असूल याद रख लीजिएगा, मेहनत खुद करनी पड़ती है, एफर्ट खुद करनी पड़ती है। हर्डल्स आएंगे, मसले आएंगे, कंप्लेंट्स करनी पड़ेंगी, लेकिन याद रखिए लगे रहेंगे तो कहीं पहुंच जाएंगे। छोड़ देंगे, क्विट कर देंगे, हार जाएंगे। विनर नेवर क्विट एंड क्विटर नेवर विन। जिसने कहीं पहुंचना होता है वो हार नहीं मानता, और जिसने कहीं पहुंचना नहीं होता वो दिल हार जाता है, वो हिम्मत हार जाता है।